जय श्री राम भक्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल भक्ति रामायण को और प्रतिदिन राम कथा सुने और आनंद लें तथा शेयर करें। जहाँ लगी कहे पुराण श्रुति एक एक सब जाग, 12 सहस्त्र सहस्त्र निरपेकिये सहित अनुराग। सियावर रामचंद्र की जय, लखन लाल की जय, वीर हनुमान अंजनी पुत्र ही केसरी नंदन की जय। जय भोलेनाथ की जय, जय गणेश जी की जय, कार्तिक जी की जय, लक्ष्मी माता की जय। वेद और पुराणों में जितने प्रकार के यज्ञ कहे गए हैं, राजा ने एक एक करके उन सब यज्ञों को प्रेम सहित हजार हजार बार किया। हृदय न काछु फल अनुसंधाना, भूप विवेकी परम सुजाना। करई जे धर्म कर्म मन बानी, वासुदेव अर्पिता निर्ज्ञानी। राजा के हृदय में किसी फल की ठोह या कामना न थी। राजा बड़ा ही बुद्धिमान और ज्ञानी था। वह ज्ञानी राजा कर्म मन और वाणी से जो कुछ भी धर्म करता था, सब भगवान वासुदेव के अर्पित करके करता था। चढ़ी बरबाजी बाराए कराजा, मृग्या करा सब साजी समाजा। विंध्याचल गंभीरा बन गयऊ, मृग पुनीत बहुमारत भयऊ। एक बार वह राजा एक अच्छे घोड़े पर सवार होकर शिकार का सब सामान सजाकर विंध्याचल के घने जंगल में चला गया और वहां उसने बहुत से उत्तम उत्तम हिरण मारे। फिर तबीपिन निरपादिख बराहु, जानु बान दुरेऊ सही ग्रसिराहु। बड़ विधुनाहि समात मुखमाहि, करहु क्रोध बसौ गिलत नाही। राजा ने वन में फिरते हुए एक सुअर को देखा। दांतों के कारण वह ऐसा दिख पड़ता था मानो चंद्रमा को गृहस्थे या मुंह में पकड़कर राहु वन में आ छिपा हो। चंद्रमा बड़ा होने से उसके मुंह में समता नहीं है और मानो क्रोधवश वह भी उसे उगलता नहीं है। कोल कराल दसना छबिल गाई, तनु विशाल पिवराय अधिकाई। घूर घुरात है आरो पाए, चकित बिलोकत कानन उठाए। यह तो सुअर के भयानक दांतों की शोभा कही नहीं गई, इधर उसका शरीर भी बहुत विशाल और मोटा था। घोड़े की आहट पाकर वह घुरघुराता हुआ कान उठाए चौकन्ना होकर देख रहा था। नीलमहीधर शिखर सम देखी विशाल बराहु, चपर उचले है सूठु की निरपहा की न हो निबाहु। सियावर रामचंद्र की जय। नील पर्वत के शिखर के सामने विशाल या शरीर वाले उस सुअर को देखकर राजा घोड़े को चाबुक लगाकर तेजी से चला और उसने सुअर को ललकारा कि अब तेरा बचाव न हो सकता। आवत देखी अधिकार बाजी, चले बराह मरुत गति भाजी। तुरत कीन्ह निरपसर संधाना, मही मिली गए बिलोकत बाना। अधिक शब्द करते हुए घोड़े को अपनी तरफ आता देखकर सुअर पवन वेग से भाग चला। राजा ने तुरंत ही बाण को धनुष पर चढ़ाया। सुअर बाणों को देखते ही धरती में दुबक गया।
तकी तकी तीर महिष चलावा, करी छल सुअर शरीर बचावा। प्रगट तुरत जाई मृग भागा, ऋषभ भूप चले संग लागा। राजा तक तक कर तीर चलाता है, परंतु सुअर छल करके शरीर को बचाता जाता है। वह पशु कभी प्रकट होता और कभी छिपता हुआ भाग जाता था, और राजा भी क्रोध के बस उसके साथ या पीछे लग चला जाता था। गए दूरी घन गहन बराहू, जहाँ नाही न गज बाजी निबाहू। आति अकेला बन विपुल कलेसु, तदपि न मृग मग जातई नरेशु। सुअर बहुत दूर ऐसे घने जंगल में चला गया जहाँ हाथी घोड़े का निवाह या गर्म नहीं था। राजा बिल्कुल अकेला था और वन में कलेश भी बहुत था, फिर भी राजा ने उस पशु का पीछा नहीं छोड़ा। कोला बिलो की भूपा बड़ा धीरा, भागी पैठ गिरी गुहा गंभीरा। आगम देखी निरपयति पछिताई, फिर महाबल पारे भुलाई। राजा को बड़ा धैर्यवान देखकर सुअर भागकर पहाड़ की एक गहरी गुफा में जा घुसा। उसमें जाना कठिन देखकर राजा को बहुत पछता कर लौटना पड़ा, पर उस घोर वन में वह रास्ता भूल गया। खेद खीन क्षुधिप दे त्रिसित राजा बाजी समेत, खोजत व्याकुल शरीर सर जल बिनु भयउ अचेत। सियावर रामचंद्र की जय, भोलेनाथ की जय। बहुत परिश्रम करने से थका हुआ और घोड़े समेत भूख प्यास से व्याकुल राजा नदी तालाब खोजता खोजता पानी पीना बेहाल हो गया। फिर विपिन आश्रम एक देखा, तहाँ बस निरपति कपट मुनिवेशा। जासुदेश निरपलीन छड़ाई, समर से न तज गाय पराई। वन में फिरते फिरते उसने एक आश्रम देखा, वहां कपट से मुनि का वेश बनाए एक राजा रहता था, जिसका देश राजा प्रताप भानु ने छीन लिया था और जो सेना को छोड़कर युद्ध से भाग गया था। समय प्रताप भानु कर जानी, आपन अति असमय अनुमानी। गए न गृह मन बहुत गलानी, मिला न राज ही निर्भय अभिमानी। प्रताप भानु का समय या अच्छा दिन जानकर और अपना कुसमय बुरे दिन अनुमान कर उसके मन में बड़ी गलानी हुई। इससे वह न तो घर गया और न अभिमानी होने के कारण राजा प्रताप भानु से ही मिला न मेल किया। ऋषौर मारी रंका जिमि राजा, विपिन बसई तपस कै साजा। तासु समीप गवना निरपकीन्हा, यह प्रताप रविते ही न चीते ही तब चिन्हा। दरिद्रता की भांति मन ही में क्रोध को मारकर वह राजा तपस्वी के वेश में वन में रहता था। राजा प्रताप भानु उसके पास गए, उसने तुरंत पहचान लिया कि यह प्रताप भानु है। राउत्री सीत नहीं हो सो पहचाना, देखी सुवेश महामुनि जाना। उतरी तुरंगत किन्ह प्रणामा, परम चतुर न कहु निज नामा। राजा प्यासा होने के कारण
व्याकुलता में उसे पहचान न सका। सुंदर वेश देखकर राजा ने उसे महामुनि समझा और घोड़े से उतरकर उसे प्रणाम किया, परंतु बड़ा चतुर होने के कारण राजा ने उसे अपना नाम नहीं बतलाया। भूपति त्रिसित बिलोकित ही सर बरु दिन है दिखाई, मंजन पान समेत है किन्ह निरपति हर साई, सियावर राम चंद्र की जय। राजा को प्यासा देखकर उसने सरोवर दिखला दिया। हर्षित होकर राजा ने घोड़े सहित उसमें स्नान और जलपान किया। गए श्राम सकला सुखी निरपभायु, निज आश्रम तापस लाए गए, आसन दीन हस्तार अभिजानी, पुनि तापस बोले मृदुबानी। सारी थकावट मिट गई, राजा सुखी हो गया। तब तपस्वी उसे अपने आश्रम में ले गया और सूर्य अस्त का समय जानकर उसे राजा को बैठने के लिए आसन दिया। फिर वह तपस्वी कोमल वाणी से बोला, को तुम का सबन फिर अकेले, सुंदर जुबा जीव पर हेले, चक्रवार्ती के लक्षण तोरे, देखत दया लगी अति मोरे। तुम कौन हो? सुंदर युवक होकर जीवन की परवाह न करके वन में अकेले क्यों फिर रहे हो? तुम्हारे चक्रवर्ती राजा के से लक्षण देखकर मुझे बड़ी दया आती है। नाम प्रताप भानु अवनीसा, तासु सचिव मैं सुनहु मुनीसा, फिरत हेरे परऊ भुलाई, बड़े भाग देखऊ पदयाई। राजा ने कहा, हे मुनीश्वर सुनिए, प्रताप भानु नाम का एक राजा है, मैं उसका मंत्री हूँ। शिकार के लिए फिरते हुए राह भूल गया हूँ, बड़े भाग से यहाँ आकर मैंने आपके चरणों के दर्शन पाए हैं। हम कह दुर्लभ दरास तुम्हारा, जानत हो कछु भल हो निहारा, कह मुनि तात भयउ अंधियारा, जो जन सतारी नगरु तुम्हारा। हमें आपका दर्शन दुर्लभ था, इससे जान पड़ता है कुछ भला होने वाला है। मुनि ने कहा, हे तात अंधेरा हो गया, तुम्हारा नगर यहाँ से 70 योजन पर है। निशा घोर गंभीर बन पंथन सुनहु सुजान, बसहु आजु यस जनी तुम जायहु होत बिहान, सियावर रामचंद्र की जय। जय लखन लाल की जय। जय पवन सुत वीर हनुमान अंजनी पुत्र हे केसरी नंदन की जय। जय सिया राम सिया राम सिया राम, जय जय सिया राम। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। श्रीमान नारायण नारायण नारायण, लक्ष्मी नारायण नारायण नारायण, भजुमन नारायण नारायण नारायण, गुरुवर नारायण नारायण नारायण, नाथे नारायण नारायण नारायण, गुरुवर नारायण नारायण नारायण, श्रीमन नारायण नारायण नारायण। जय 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 लखन लाल की जय, वीर हनुमान अंजनी पुत्र हे केसरी नंदन की जय। जय भोलेनाथ की जय। जय लोमस ऋषि की जय। जय विश्वामित्र गौतम ऋषि सांडिल मुनि की जय। जय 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 सिया राम की जय। अगला कथा दूसरे दिन।